टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ग्लाइकोलिसिस आर इम्बेडेड मेयर हव पार्टनर्स पाथवे. ग्लाइकोलिसिस विच लिटरली मीन्स ब्रेक डाउन ऑफ सुगर इज ए कैटालिटिक प्रोसेस इन विच 6 कार्बन सुगर आर हेक्सोजेस आर ऑक्सीडाइज्ड. आर इम्बेडेड मेयर पार्टनर्स पाथवे बिकॉज नंबर ऑफ स्टेप्स have been worked out by German biologist Gustav Embeden, Otto Meyerhoff and Parlan Parnas. Glycolytic pathway occurs in cytosol of the cell and it is the first path of cellular respiration that oxidizes glucose molecule and followed by Krebs cycle and oxidative phosphorylation to produce ATP. The glycolytic pathway is a sequence of 10 enzyme catalyzed reactions which can be separated into two phases. First phase is the preparatory phase and second is the payoff phase. So preparatory phase, first 5 steps, first, second, third, fourth, five. These are preparatory phase in which ATP is used to convert a molecule of glucose into two molecules of 3 carbon phosphate, that is called glyceraldehyde 3 phosphate, and B is next payoff phase, that is next 5 steps 6 7 8 9 10 in which ATP is produced. This phase includes energy consuming steps because there is a production of ATP and NADH. In some books, first to third is the priming phase, fourth is the splitting, and next 6 to 10 is the energy extraction phase. ये different books में आपको थोड़ा सा different way से explanation मिलेगा. Now, chemical reactions during glycolytic pathway. Here, there is a alpha D glucose which enters into the reactions. So alpha D glucose means clockwise rotations. So D glucose converted into alpha D glucose 6 phosphate. Alpha D glucose 6 phosphate. ये आपको दिख रहा होगा कि यहाँ हमने alpha D glucose 6 phosphate because 1 phosphate of ATP, adenosine triphosphate, which changes into ADP, and it's one phosphate attached with the glucose molecule, so it become glucose 6 phosphate because one phosphate of ATP attached with the carbon of glucose at 6 position. ये आप देखिए phosphate यहाँ attached हो गया. ठीक है, सो सिंपल डी ग्लूकोज चेंज इनटू डी ग्लूकोज 6 फॉस्फेट एंड दिस स्टेप आल्सो कम्स फ्रॉम द ब्रेक डाउन ऑफ ग्लाइकोजन इनटू ग्लूकोज. सो ग्लाइकोजन चेंज इनटू ग्लूकोज 1 फॉस्फेट एंड देन 6 फॉस्फेट, सो देयर इज अ इंटरचेंज ऑफ द फॉस्फेट. दिस स्टेप रिक्वायर मैग्नीशियम आयन. दिस स्टेप रिक्वायर मैग्नीशियम आयन एंड एंजाइम फॉस्फोहेक्सो kinase enzyme involved in the phosphorylation, and this step is known as phosphorylation. ठीक है, this step is known as phosphorylation. So phosphate group is attached to the glucose by low energy phosphate and to 6 bond to 6 carbon. ठीक है, तो ये हमारा हो गया कि डी ग्लूकोज चेंजेज इन टू ग्लूकोज 6 फॉस्फेट एंड प्रोसेस इज कॉल्ड फॉस्फोराइलेशन. हेयर एंजाइम इन्वॉल्व फॉस्फोहेक्सोकाइनेज एंड मैग्नीशियम आयन एज ए को फैक्टर इज नीडेड. ओके, नाउ डी ग्लूकोज 6 फॉस्फेट आइसोमराइज इन टू डी फ्रुक्टोज 6 फॉस्फेट. देयर इज द इंटरमोलिकुलर चेंजेस, अ रीअरेंजमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड एंजाइम इन्वॉल्व हेयर द phosphohexo isomerase, and in the presence of this enzyme there is a isomerization occur, and now it become D-fructose 6-phosphate. So glucose D-glucose 6-phosphate changes into
fructose, 6-phosphates. So this one is the aldose sugar and this was the ketose sugar. This is the isomerization. Aldose sugar changes into the ketose sugar. Okay. Now third step in which phosphorylation occur. Third step, that is the phosphorylation. Again, there is a use of ATP. One molecule of ATP changes into ADP, adenosine triphosphate, changes into adenosine diphosphate. And again, here magnesium ion is needed. An enzyme involved here, again, phosphofructokinase. वहाँ हम ग्लूकोज पे यूज़ कर रहे थे तो हेक्सोकाइनेज था या ग्लूकोकाइनेज भी हम कह सकते हैं इन दिस केस. यह हम फ्रुक्टोज को कन्वर्जन में दे रहे हैं तो हम एंजाइम को नेम दे सकते हैं फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज. ओके, नाउ दिस फ्रुक्टोज 6-फॉस्फेट कन्वर्टेड इनटू फ्रुक्टोज 1,6-बिसफॉस्फेट एज ए रिजल्ट ऑफ फॉस्फोराइलेशन. As a result of phosphorylation, there is a formation of bisphosphate. There is a new name, bisphosphate. आप जानते होंगे diphosphate भी name आते हैं. So what is the difference between bisphosphate or diphosphate? Actually, adenosine diphosphate. See here, this one is the adenosine diphosphate. It means A adenosine attached with the phosphate group, that is 2 in number. So this is the adenosine diphosphate because here phosphate is attached directly, so called adenosine diphosphate. But in case of bisphosphate, here it is bisphosphate because bisphosphate indicate that phosphate groups are separated. See here, one phosphate is here at first position and another is at sixth position, so is known as fructose 1,6-bisphosphate. Bisphosphate हम जहाँ term लेते हैं वहाँ वो phosphate group जो है वो different position पर होगा. एक यहाँ हम देख रहे हैं first carbon पर है, दूसरा जो है 6th carbon पर. वो directly attached नहीं है phosphate. But in case of diphosphate, जब हम di कहते हैं तो phosphate attached directly. Okay, now next step is the fructose 1,6-phosphate split or cleaved into two molecules that have three carbon, that is known as triose phosphate. This is the 2-triose phosphate. So after the cleavage of fructose 1,6-bisphosphate in the presence of enzyme aldolases, that is the 2 molecules are obtained. First is glyceraldehyde 3-phosphate and second is dihydroxyacetone phosphate, both having 3 carbon atom. So it is known as triose phosphate and these 2 molecules are interchangeable. ठीक है, dihydroxyacetone phosphate may change into the glyceraldehyde 3-phosphate. Okay, so there is a isomerization. This is the step 5. That is the isomerization. Phosphotriose, ये हम देख सकते हैं कि dihydroxyacetone phosphate also converted into glyceraldehyde 3-phosphate. Okay, next step में हमें glyceraldehyde 3-phosphate से proceed करना है. ठीक, तो यहाँ पे हमें आपको एक डायरेक्टली यहाँ मिल रहा है glyceraldehyde 3-phosphate. When dihydroxyacetone phosphate also changes into this one, so there is a 2 molecules of glyceraldehyde 3-phosphate, PGAL or DHAP. ये हमारा एक isomerization के बाद एक directly मिला था और इसके एक जो है conversion के बाद मिलेगा. Okay, तो 2 molecule हमें obtain होंगे glyceraldehyde 3-phosphate के, that is glyceraldehyde 3-phosphate. अब हमें 1 molecule से यहाँ आगे step को आगे ले चलना है. Okay, next step, glyceraldehyde 3-phosphate now enter into next step, that is known as phosphorylation and oxidative dehydrogenation. So step 6 is the
फॉस्फोराइलेशन एंड ऑक्सीडेटिव डिहाइड्रोजिनेशन, ठीक है, ये नेम है. एंड इन दिस स्टेप ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट, ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट चेंजेज इंटू 1,3 बिस फॉस्फोग्लिसराइड. दिस कन्वर्जन टेक्स प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम दिस वन ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज. ये एंजाइम यहाँ इन्वॉल्व होगी और ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट कन्वर्ट हो रहा है 1,3 बिस फॉस्फेट में. अब यहाँ देखिए कि हमें क्या मिल रहा है कि यहाँ जो फॉस्फेट की पोजीशन थर्ड कार्बन पे 1,2,3, ये जो है ना 3,1,2,3 कार्बन है, तो ये पोजीशन 3 पे है फॉस्फेट. तो हम यहाँ कह रहे हैं ग्लिसरल थ्री फॉस्फेट. एंड नाउ इन दिस केस अनदर फॉस्फेट विच कम्स फ्रॉम द फॉस्फोरिक एसिड विच आर ऑलरेडी प्रेजेंट इन द सेल अटैच, वन फॉस्फेट अटैच टू हियर. सो देर इज़ अ 1,3 फॉस्फोग्लिसराइड. तो एक ऑलरेडी प्रेजेंट था, एक अटैच हुआ, तो ये भी हो गया बिस फॉस्फेट. बात वही है कि जब सेपरेट प्लेसेस पे फॉस्फेट प्रेजेंट है तो उसे हम बिस फॉस्फेट कह रहे हैं. नाउ नेक्स्ट स्टेप दिस वन 1,3 बिस फॉस्फेट फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेस इनटू 3 फॉस्फोग्लिसराइड. देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ एटीपी. सो सेवेंथ स्टेप इज नोन एज एटीपी फॉर्मेशन. हियर एडीपी चेंजेस इनटू एटीपी. सो देयर इज अ 1 फॉस्फेट ऑफ हियर अटैच विद द एडीपी, कंबाइन विद द एटीपी एंड चेंजेस इनटू एटीपी. हियर मैग्नीशियम आयन इज नीडेड एंड एंजाइम फॉस्फोग्लिसराइड काइनेज इज रिक्वायर. तो ये हमारा एटीपी फॉर्मेशन हो गया. नाउ नेक्स्ट 1,3 बिस फॉस्फेट फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेड इनटू 3 फॉस्फोग्लिसराइड और 3 फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है. तो अब ये 3 क्या, इसका इट मीन्स कि इसकी फॉस्फेट जो थर्ड पे था ऑलरेडी प्रेजेंट है और फर्स्ट वाला जो है वो डिटैच हो गया, वो अटैच हो गया, एटीपी फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हो गया. ओके, नेक्स्ट स्टेप दैट इज 8th स्टेप इज ऑल्सो नोन एज आइसोमराइजेशन. स्टेप 8th इज आइसोमराइजेशन. हियर अगेन व्हेन आइसोमराइजेशन टेक प्लेस देयर इज अ रीअरेंजमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स. सो इंटर रीअरेंजमेंट इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम फॉस्फोग्लिसराइड मॉलिक्यूल्स म्यूटेज फॉस्फोग्लिसराइड म्यूटेज 3 फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेस इनटू 2 फॉस्फोग्लिसराइड. 3 फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेस इनटू 2 फॉस्फोग्लिसराइड. ओके, देन नेक्स्ट 2 फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेस इनटू 2 फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेस इनटू फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट. ये आप देखिए यहाँ पे आपका जो चेंज है डिहाइड्रेशन, इसमें 1 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर इज रिलीज, देयर इज रिमूवल ऑफ 1 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर. सो देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ वाटर. सो 2 फॉस्फोग्लिसराइड चेंजेज इनटू फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट. आप यहाँ पे मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से हम देख सकते हैं कि चेंजेस क्या हुए. यहाँ पे आपकी पोजीशन इसकी थी फॉस्फेट की सेकेंड पे थी और यहाँ पे जो पोजीशन हो गई वो फॉस्फेट किसका जो है वो आपका फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट, पाइरूवेट में कन्वर्ट जो. यहाँ थर्ड पोजीशन पे थी फॉस्फेट, यहाँ सेकेंड पोजीशन पे हुई और यहाँ पे ये हमारा जो कन्वर्जन हुआ ड्यू टू द डिहाइड्रेशन देयर इज़ अ रिमूवल ऑफ 1 वाटर मॉलिक्यूल. स्टेप इज नोन एज डिहाइड्रेशन. हियर इज़ द प्रेजेंस ऑफ इफ फ्लोराइड इज़ प्रेजेंट इन बॉडी देन देयर इज़ अ इनहिबिशन ऑफ रिएक्शन एट दिस प्लेस. इस प्लेस पर फ्लोराइड जो है इनहिबिट कर सकता है प्रोसेस को अगर फ्लोराइड प्रेजेंट है, ठीक. तो फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट चेंजेस इनटू पाइरूवेट. फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट चेंजेस इनटू नेक्स्ट स्टेप दैट इज पाइरूवेट. अब यहाँ क्या होगा, अगेन एटीपी फॉर्म्स, फॉर्मेशन ऑफ एटीपी. एट फर्स्ट इज द सेवेंथ स्टेप एटीपी फॉर्मेशन, नेक्स्ट इज द 10th पे एटीपी फॉर्मेशन. तो यहाँ हमें इनॉल फॉर्म ऑफ द पाइरूवेट मिल रहा है, ठीक.
ये आपका जो है फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट इज़ अ वेरी वेरी एनर्जेटिक मॉलिक्यूल एंड हियर देयर इज़ अ फॉर्मेशन ऑफ एटीपी द एडीपी चेंजेज इनटू एटीपी बिकॉज इट्स वन फॉस्फेट अटैच विद द एटीपी एंड नाउ इट कन्वर्टेड इनटू सिंपल ये मॉलिकुलर स्ट्रक्चर आप देख के बता सकते हैं कि इट्स फॉस्फेट जो है इसके एटीपी फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हो गया एंड दिस स्ट्रक्चर इज पाइरूवेट और पाइरूविक एसिड जिसमें आप देख रहे हैं कहीं भी फॉस्फेट नहीं है. ओके, नाउ दिस इनॉल फॉर्म ऑफ द पाइरूवेट स्पॉन्टेनियसली चेंजेस देयर इज ए स्पॉन्टेनियस चेंज इनॉल फॉर्म इनटू कीटो फॉर्म. तो पाइरूवेट चेंजेस इनटू कीटो पाइरूवेट. ठीक, दिस इज द कीटो पाइरूवेट. कीटो पाइरूवेट नाउ दिस स्टेप आगे जो हम आगे दिख रहा है देयर इज अ स्टेप विच अकर इन एनारोबिक कंडीशन व्हेन ऑक्सीजन लेस प्रेजेंट. जब लेस ऑक्सीजन की सिचुएशन हो तो हमारी जो ग्लाइकोलिटिक पाथवे है वो एनारोबिक रिएक्शन में इंटर कर जाती है एंड इन दैट कंडीशन पाइरूवेट कीटो पाइरूवेट चेंजेस इनटू लैक्टेट. दिस इज द लैक्टेट. लैक्टेट जानते हैं कि लैक्टिक एसिड जो है वो अगर एक्यूमुलेट हो जाए देयर इज़ अ मेटाबॉलिज्म ऑफ लैक्टिक एसिड अकर इन द लीवर एंड किडनी. इफ लैक्टेट या लैक्टिक एसिड इज एक्यूमुलेटेड देयर इज़ द फैटिगनेस जो है एक ये बॉडी में निगेटिव रिएक्शंस हो जाएंगे और थकान हो जाएगी और एक तरह से पॉइजनिंग हो जाती है. बट सो हियर व्हेन ऑक्सीजन इज अबंडेंट देन रिएक्शन अकर इन विच पाइरूवेट इंटर इनटू द क्रेब्स साइकिल एंड हियर NADPH2 व्हिच इज फॉर्म ड्यूरिंग फॉस्फोराइलेशन एंड ऑक्सीडेटिव डिहाइड्रोजनेशन इंटर्स इनटू इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन. आप समझ रहे हैं क्या कहना चाह रहे हैं हम. NADH2 व्हिच आर फॉर्म बाय द कन्वर्जन ऑफ NAD रिसीव टू हाइड्रोजन मॉलिक्यूल फ्रॉम दिस पॉइंट. दिस मॉलिक्यूल टू हाइड्रोजन इज एडेड इट चेंजेस इनटू NADH2 इट इंटर्स इनटू द इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन. ठीक है, इट मीन्स दिस NADH2 इंटर्स इनटू माइटोकॉन्ड्रिया वेयर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन थ्रू द इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन NADH2 व्हिच गिव 3 ATP. वन मॉलिक्यूल ऑफ NADH2 प्रोवाइड 3 ATP. ठीक है, हम ये ध्यान रखना होगा हमेशा कि हाँ हमको 2 मॉलिक्यूल्स मिल रहे हैं यहाँ पे ग्लिसरलडिहाइड 3-फॉस्फेट के 2 मॉलिक्यूल्स चलेंगे तो एक से हमारी ये रिएक्शन आपकी प्रोसीड हो रही है और डबलिंग होती जाएगी इसके स्टेप्स की. ठीक है, अब ये हमें कि अब अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है इफ़ ऑक्सीजन इज अबंडेंट इट मीन्स एरोबिक रेस्पिरेशन इन केस ऑफ एरोबिक ग्लाइकोलिसिस दिस स्टेप्स इंटर्स इनटू द एनर्जी प्रोडक्शन. सो विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम इन माइटोकॉन्ड्रिया रेस्पिरेटरी चेन अकर जिसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे. तो एज ए रिजल्ट ऑफ दिस देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ 3 ATP. 1 NADH2 दैट गिव 3 ATP मॉलिक्यूल एंड वाटर मॉलिक्यूल. ठीक है, इफ ऑक्सीजन इज अबंडेंट. सपोज देयर इज नो ऑक्सीजन इन कंडीशन ऑफ एनर उस कंडीशन में और भी ध्यान रखिए कि एक तो ये चेंजेस होंगे कि ये हमारा इंटर कर जाएगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में एनर्जी प्रोडक्शन में एंड पाइरूवेट इज ऑल्सो इंटर इनटू क्रेब्स साइकिल ड्यूरिंग एरोबिक ग्लाइकोलिटिक पाथवे. व्हेन ऑक्सीजन इज एब्सेंट और इन डेफिशियंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन सो देयर इज ए एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस. एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस इन विच कीटो पाइरूवेट चेंजेस इनटू लैक्टिक एसिड ड्यूरिंग दिस स्टेप्स दिस NADH2 डू नॉट इंटर इनटू द इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन व्हिच इज यूटिलाइज्ड बाय पाइरूवेट इनटू कन्वर्जन ऑफ लैक्टेट. ठीक है, तो यहाँ एक जैसे फर्मेंटेशन में होता है वो रिएक्शन होगा कि कीटो पाइरूवेट चेंजेज इनटू लैक्टेट इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन एंड दिस NADH2 व्हिच प्रोड्यूस हियर यूटिलाइज्ड एंड देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ NAD. सो
side by side this reaction occur. This cycle is continuously occur. NAD changes into NADH2, NADH2 changes into NAD. So यहाँ जो NAD है वो साइकिल फॉर्म करती रहेगी. अब ये जो है रीयूज होती रहेगी. ये NAD जैसे जो भी हमें ग्लूकोज मिला और एनारोबिक कंडीशन ऑक्सीजन सफिशिएंट नहीं है तो हमें ये सिचुएशन बार बार रिपीट होती रहेगी. यहाँ से ये NAD फिर यहाँ से सो इट मीन्स दिस NAD डू नॉट इंटर्स इन दिस स्टेप्स. ये हमारे इस स्टेप में इंटर नहीं कर सकती. इन एनर्जी प्रोडक्शन इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में ये हमारी NADH2 इंटर नहीं करेगा. इसमें कि हमारी बार बार जो NADH से जो होगी वो तो हमें एनर्जी फॉर्मेशन जो होगी वो क्या होगी. एक ATP यहाँ फॉर्म हुई, एक ATP यहाँ फॉर्म हुई. इट मीन्स कि अगर हम इसकी डबलिंग कर देते हैं रिएक्शन की, यहाँ चूँकि 2 मॉलिक्यूल्स मिल रहे थे तो सब कुछ यहाँ पे डबल डबल होता जाएगा. सब कुछ 2-2 मिलते जाएंगे, सब 2-2 मिल रहे हैं तो ये डबलिंग होगी. तो ये देयर इज़ द 4 ATPR सिंथेसाइज. ठीक है, तो सबस्ट्रेट लेवल पे हमें आप मिल रही है क्या 4 ATPR फॉर्म एंड 2 ATPR यूटिलाइज. 2 ATP, वन इज़ हियर, 1 ATP यूटिलाइज हियर, अनदर यूटिलाइज हियर. So 2 ATP molecule utilize in preparatory phase and 2 ATP formed here, 2 ATP formed here. So 4 ATP formed. So net gain of the ATP is the 2. दो वहाँ यूटिलाइज हो गई और 4 यहाँ फॉर्म हो गई. जब सब डायरेक्टली जो हमें सबस्ट्रेट लेवल पे जो ATP मिल रही है दैट इज़ 4 और आउट ऑफ 4 2 यूटिलाइज हो गई तो हमें नेट ATP की जो गेनिंग हुई वो 2 ATP हुई. बट व्हेन ड्यूरिंग एरोबिक ग्लाइकोलिटिक पाथवे दिस NADH2 इंटर्स इनटू इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, इट प्रोड्यूस ईच NADH2 प्रोड्यूस ATP 3 ATP. सो देयर इज़ अ फॉर्मेशन ऑफ, देयर इज अ डबलिंग ऑफ रिएक्शन. सो 2 NADH2 गिव 6 ATP. ओके, तो ये हमारा होगा बल्डा और ये हमारी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में इंटर करेंगे. तो देयर इज़ अ मेजर पॉइंट्स, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है. इस स्टेप को समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगर हमारा जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है, अबंडेंट ऑक्सीजन है, उस पोजीशन में हमारी जो ये NADH2 है यहाँ मिल रहा है, डिहाइड्रोजिनेशन जो हो रहा है, ऑक्सीडेटिव डिहाइड्रोजिनेशन, वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, व्हेन सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज प्रेजेंट देन इट इंटर्स इनटू इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन एंड पायरुवेट इंटर्स इनटू द ग्लाइक क्रेब साइकिल. बट इफ ऑक्सीजन इज नॉट अवेलेबल आर इन डेफिशिएंट अमाउंट देर इज अ एनएरोबिक ग्लाइकोलिटिक पाथवे. इट मीन्स हियर कीटो फॉर्म ऑफ द पायरुवेट, दिस पायरुवेट इंटर्स इनटू दिस स्टेप. That is formation of lactic acid or lactate. Here आप इसको fermentation भी कह रहे हैं. तो यहाँ क्या हो रहा है, during this step, during anaerobic glycolytic pathway, this NADH2 is utilized by pyruvate by the formation in the formation of lactate and it give NAD. So recycle NAD again recycle. This step proceed again NADH2 form. Again utilized by this step. So again and again this cycle is repeated during anaerobic respiration. So what happened this on in this time? Actually जब ऑक्सीजन नहीं मिल रही है तो ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो हमें क्रब साइकिल में इंटर नहीं होगी और एनर्जी प्रोडक्शन हमारी नहीं होगी. तो हमारी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जो है स्टेप पर, तो सिर्फ हमें सबस्ट्रेट लेवल पर जो ATP मिल रही है सिर्फ उतनी ही मिलेगी. In case of cancer cells, that is very important point. In cancer cell, जो है आपको क्या condition मिलेगी, आप सभी जानते हो कि cancer cell जो है वो में glycolytic pathway जो है fast होती है क्योंकि उस case में glycolysis की numbers जो है cycle ज़्यादा होगी और जितनी requirement हमें पायरुवेट की है क्रेब्स साइकिल की में जाने की उससे ज़्यादा फॉर्मेशन होती है पायरुवेट की. तो इसलिए जो है क्या होता है कि जितना पायरुवेट का कन्वर्जन हमें क्रेब्स साइकिल में जाने के लिए जितना मेटाबोलाइज हो जाना चाहिए वो नहीं होता है. तो
ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी में वो हमें फिर इस स्टेप में इंटर करते रहते हैं। तो ग्लाइकोलिसिस जो होगी वो फास्टर होगी बट वो एनारोबिक फॉर्म जैसी होगी। इसीलिए अगर कैंसर सेल को ऑक्सीजन मिलता रहा, सफिशियंट अमाउंट में ऑक्सीजन मिला, तो वो सेल्स होंगी जो कैंसरस सेल होंगी वो जो डैमेज होंगी मतलब डिस्ट्रॉय होंगी और कैंसर ट्रीट होगा। तो इसलिए हमेशा जो है कैंसर पेशेंट को कहा जाता है कि वो उसे ब्रीथ करना चाहिए, ऑक्सीजन लेना चाहिए। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो समझना होगा कि यहाँ पे क्या होता है ड्यूरिंग द कैंसर सेल। तो एक तरह से जो कैंसर सेल हैं ऑलरेडी वो प्रॉब्लम में है, और दूसरी कॉम्प्लिकेशन ये भी हो जाती है कि यहाँ पे हमें ये लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन होने लगती है, एडिशनल कॉम्प्लिकेशन होता है। तो लैक्टो एसिडोसिस होने की वजह से एक सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन है जो कि अगर दो तरह से हो सकता है। एक तो ये कि ये हमारा ऑक्सीजन की डेफिशिएंट कंडीशन है वो इसके कन्वर्जन हो रहा हो, दूसरा ये है कि जब पाइरुवेट हमारा इंटर करता है क्रेब्स साइकिल में तो वहाँ नीड होती है पाइरुवेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम की। इफ़ पाइरुवेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम इज इन डेफिशिएंट कंडीशन दैट इज ऑल्सो देयर इज अ प्रॉब्लम। तो कैंसर सेल में ये भी आपको मिलेगा कि ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो है वो फास्ट होगा बट वो जितनी यूटिलाइज हो जानी चाहिए क्रेब्स साइकिल के लिए, जितनी पाइरुवेट हमें मिलनी चाहिए वो ज़्यादा मिलने लगती है, तो वो जो है चेंज होने लगते हैं आपके लैक्टिक में। ओके, देन नाउ हियर इज़ द एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड। ये जो है हाई एनर्जी फॉस्फेट जनरेशन ऑफ हाई एनर्जी फॉस्फेट इन द कैटाबॉलिज्म ऑफ ग्लूकोज, उसमें आप हम सिर्फ पाथवे देखते हैं। देयर इज़ अ पाथवे जिसमें ग्लाइकोलिटिक पाथवे है, रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय मेथड ऑफ हाई एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड एंड नंबर ऑफ फॉस्फेट फॉर्म पर मोल ऑफ ग्लूकोज। तो ग्लाइकोलिसिस पाथवे नेम इज पाथवे दैट इज ग्लाइकोलिसिस पाथवे। हियर जो हमें मिल रहा है वो आपको मिल रहा है कि ग्लिसरलडिहाइड 3-फॉस्फेट में जो हमें स्टेप्स है वो दे रहे हैं दिस एंजाइम। देयर इज़ अ एंजाइम रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय दिस एंजाइम गिव 6 ATP। हाउ? बिकॉज अभी हम लोगों ने देखा कि ग्लिसरलडिहाइड 3-फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज, जस्ट अभी हम बैक जाके देखिए, ग्लिसरलडिहाइड 3-फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज गिव NADH2 व्हेन इट इंटर्स इनटू इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन देन इट प्रोड्यूस 3 ATP। सो हियर 3 ATP ईच मॉलिक्यूल ऑफ NADH2 प्रोड्यूस 3 ATP, सो रिपीटिशन ऑफ रिएक्शन दैट इज 6 ATP। नेक्स्ट स्टेप एनर्जी एक्सट्रैक्शन स्टेप्स दैट इज फॉस्फोराइलेशन बाय काइनेज, फॉस्फो ग्लिसरेट काइनेज एंड फॉस्फो पाइरुवेट काइनेज, ये 2 स्टेप्स इन रिएक्शन हो रहा है जिसमें हम फिर से इसको बैक करके देख सकते हैं कि 1 स्टेप हियर ATP इज फॉर्मेशन हियर एंड अनदर ATP फॉर्मेशन इज हियर एंड एंजाइम इन्वॉल्व हियर। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एंजाइम है वो आपका जो है यहाँ पे यूज़ हो रहा है, जैसे फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज एंड पाइरुवेट काइनेज। सो ड्यू टू दिस ऑक्सीडेशन एट सबस्ट्रेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हाउ मेनी ATP आर सिंथेसाइज एट सबस्ट्रेट लेवल। तो आप कह सकते हैं हियर 4, एक यहाँ पे मिल रहा है और एक यहाँ पे मिल रहा है, ये आपके 2 to 4। ये बात समझ में आ रही, सबस्ट्रेट लेवल डायरेक्ट हमको ATP जो है वो कितनी मिल रही है एट सबस्ट्रेट लेवल, का मतलब कि डायरेक्टली ATP फॉर्मेशन की बात कितनी होगी, तो वो हमें कितनी मिल रही, 2 to 4। 4 ATP आपको डायरेक्ट मिल रही है और 6 ATP जो है हमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के थ्रू मिल रही है। जब NADH2 इंटर करेगा रेस्पिरेटरी चेन में तब हमें वो 6 मॉलिक्यूल देंगे, 2 NADH2 प्रोवाइड 6 ATP, ईच NADH2 गिव 3 ATP। तो टोटल हमें कितने मिले, अभी टोटल जो हम देख रहे हैं कि यहाँ 6 at this step, 2 at this step, 2 is there, दैट इज 10। ठीक है, 10 ATP आर सिंथेसाइज ड्यूरिंग एरोबिक रेस्पिरेशन और एरोबिक ग्लाइकोलिसिस पाथवे।
एंड आउट ऑफ 10 टू आर यूटिलाइज्ड, 2 ATP आर यूटिलाइज्ड. वेयर इट इज यूटिलाइज्ड? इन दिस केस 1 इज हियर यूटिलाइज, अनदर इज हियर. 2 ATP आर यूटिलाइज्ड, सो देयर इज अ -2. सो टोटल गेन ऑफ 8 ATP ड्यूरिंग एरोबिक ग्लाइकोलिसिस. बट व्हेन एनएरोबिक ग्लाइकोलिसिस अकर, इट मीन्स इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, देन हाउ मेनी ATP आर सिंथेसाइज? ओनली 2, बिकॉज दिस स्टेप्स विल बी एब्सेंट. बिकॉज कि आपका जो NADH2 है वो आपको कहाँ इंटर ही नहीं करेगा. ये आपका NADH2 की फॉर्मेशन जो है वो इसमें ही यूटिलाइज होती रहेगी और ये फिर से यहाँ चलेगा. ये इस स्टेप में, ये स्टेप इसका क्रॉस होगा. तो ऐसी कंडीशन में सिचुएशन क्या होगी? हमें लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन होगी और जो ATP होगी डायरेक्टली जो हमें सबस्ट्रेट लेवल पे मिली है, दिस वन एंड दिस वन. तो 2 उधर यूटिलाइज हो गई और यहाँ 4 सिंथेसाइज हो गई. ये 2 यूटिलाइज हुई, 2 सिंथेसाइज हुई 4, तो हमें आउट ऑफ 4 2 यूटिलाइज एंड 2 नेट फॉर्म्ड. ओके, तो ये हमारा ये हो गया. तो आप समझ रहे हैं कि क्या कंडीशन हुई, कि ग्लाइकोलिसिस में हमें 2 जो है वो आपको मिला टू ATP यूटिलाइज हुई, 4 ATP सिंथेसाइज्ड हुई, ठीक है, एंड 6 ATP कम्स फ्रॉम, ये कहाँ से आया? NADH2. ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू हमें ये मिली, ठीक है. तो ये हमारे 2 ATP जो यूटिलाइज हुई, तो 4 आउट ऑफ 4 2 जो हो गया, तो ये इसमें माइनस हो गई, तो यहाँ आपको 2 ही मिली, ठीक. और ये जो है हमारे 6 जो मिले वो हमारे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में इंटर करने से 6, तो 8 हो गए, ठीक. और अगर ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो है वो हमारा एनारोबिक है, तो सिर्फ क्या हो गया, वो हमें 2 ATP यूटिलाइज्ड, ठीक है, यूटिलाइज्ड एंड 4 ATP फॉर्म्ड. सो एंड 6 एंड जो ATP है, 6 ATP नॉट फॉर्म, ये नहीं फॉर्म होगा, बिकॉज NADH2 डू नॉट इंटर इंटू इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन. तो हमें रिजल्टेंट क्या मिलेगा? 4 - 2, दैट इज 2 ATP. इन एनएरोबिक कंडीशन ओनली 2 ATP हमारे पास एनर्जी जो होगी वो बहुत कम होगी, ठीक है, और लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन होगी. इज इट क्लियर? तो ये हमारी पूरे टोटल ग्लाइकोलिटिक पाथवे, जो हम उसमें कैसे एनर्जी का फॉर्मेशन, यूटिलाइजेशन और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की एंट्री, दैट इज़ द एरोबिक एंड एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस को भी हमने यहाँ पे देखा. दैट्स ओके, थैंक यू.